एक दिन छठ पूजा का पर्व था। पूरा गांव खाद सजाने और छठ के गीत गाने में व्यस्त था। चारों ओर खुशियों का माहौल था। लेकिन अचानक रात होते ही तालाब के पास से अजीब सी आवाजें आने लगी। लोग डर गए, बच्चों ने रोना शुरू कर दिया और औरतें घरों में छिप गईं। तभी गांव का साहसी लड़का राजू आगे बढ़ा। उसने हाथ में लाल टॉर्च ली और सीधा तालाब की ओर चला गया। जब वह पास पहुंचा तो देखा वहां कोई राक्षस नहीं था, बल्कि एक घायल हाथी था। राजू ने गांव वालों की मदद से उसको बाहर निकाला। सुबह जब सूरज उगा तब पूरे गांव ने मिलकर छठ पूजा की। उसी समय भगवान सूर्य देव प्रकट हुए और सब गांव वालों को आशीर्वाद दिया। पर किसी ने राजू के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया।